हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरे पास ये गाड़ी है हुंडई एसेंट 2017 मॉडल गाड़ी है। ये कस्टमर की कंप्लेंट है, मैंने इसका इंजन चेंज किया है, इसमें मिसफायर की प्रॉब्लम हो रही है, मिसिंग कर रही है गाड़ी। मिसिंग ही बोलते हैं इसको, मिसफायर ही बोलते हैं, और अरबी में इसको बोलते हैं तफ तफ। तो आप समझ जाओ, इसमें तफ तफ भी हो रही है, मिसफायर भी हो रही है और मिसिंग भी है इस गाड़ी के अंदर। यानी ये तीनों वर्ड एक ही है, मिसिंग, मिसफायर और तफ तफ। तफ तफ बोलते हैं अरबी में। कस्टमर की कंप्लेंट है, ये गाड़ी में मिसफायर है, मैंने इसका इंजन चेंज किया है। मैं इसको स्कैन करता हूँ और देखता हूँ। आप लोग देख सकते हो गाड़ी स्टार्ट है। ये गाड़ी मैंने स्टार्ट की, इसमें लाइट इंजन आ रही है, कभी कभी बहुत ज़्यादा हो रही है। देखो अब वाइब्रेशन कर रही है गाड़ी पूरी। अभी तो चलो कम हो गई। मैं इसको सर्च करता हूँ, ऑटोमेटिकली करता हूँ सर्च। आप लोग देख सकते हो 2015 मॉडल गाड़ी बता, इसमें 15 बता रहा है, इसके जो डॉक्यूमेंट्स है उसमें लिखा है 17 मॉडल। ठीक है, चलो वो तो कोई बात नहीं, 15-17 तो सेम ही गाड़ी है, कोई दिक्कत नहीं है। करते हैं ओके, सिस्टम सेलेक्शन पे क्लिक करते हैं और ECM मिराज का इंजन कंट्रोल मॉड्यूल। क्रिटिकल फॉल्ट, सिस्टम टू रिच एट आइडल, आइडल यानी बिंक 1, और थ्रोटल एक्सीलेटर कंट्रोल रेंज परफॉर्मेंस। परफॉर्मेंस ये क्या होता है भाई? परफॉर्मेंस, अच्छा, परफॉर्मेंस की इसमें हिस्ट्री है और ये भी हिस्ट्री है। इसको एक बार क्लियर करके देखते हैं, ये क्लियर में क्या बताता है। इसको चाबी को ऑफ करते हैं और इसको करते हैं क्लियर एक बार। ये हमने क्लियर किया, फिर गाड़ी स्टार्ट करते हैं। लाइट चली गई है, वैसे चली गई है लाइट तो, और नो ट्रबल कोड बता रहा है ये, बट फिर भी गाड़ी में मिसफायर है, मिसिंग गाड़ी कर रही है। आप थोड़ी देर गाड़ी को ड्राइव करोगे तो इसमें लाइट इंजन आ जाएगी, या आप कीयर वगैरह डालोगे, लाइट इंजन इसमें आ सकती है। बहुत ज़्यादा मिसफायर कर रही है गाड़ी है। दोबारा एक बार बैक करके चेक करते हैं कोई डॉट आई का DTC। नो ट्रबल कोड तो आपने देखे, इसमें सिस्टम बता रहा है आइडल की और थ्रोटल का कोड इसके अंदर था। इस पोजीशन में मैं देखता हूँ उसकी, इसमें कोई ये कहीं से लीक हो रही है। इसमें इंजेक्टर भी आते हैं और फ्यूल भी आता है, या कहीं से हवा लीक हो रही है, या इसकी कोयल काम नहीं कर रही, या इंजेक्टर काम नहीं कर रहे, इसमें ये प्रॉब्लम होती है। ठीक है, अब मैं गाड़ी के बाहर जाता हूँ और इसकी पहले मैं कोयल चेक करता हूँ। मैंने इसका बुलेट खोल दिया है और इसकी कोयल चेक करता हूँ, इसकी कोयल काम कर रही है कि नहीं कर रही है। कहाँ है? कभी कभी तो हाथ से एकदम लग जा, कभी कभी दिक्कत है। ये मैंने इसका बुलेट खोल दिया है, एक मिनट रुक जाओ जरा। ये इसकी कोयल लगी हुई है, इसका सॉकेट निकालता हूँ। आप लोग देख सकते हो इसकी ये कोयल काम करी नंबर 1 की। ठीक है, इसको ये लगाते हैं, दूसरी निकालते हैं, ये काम कर रही है। गाड़ी बंद हो गई निकालते ही, ये काम कर रही है कोयल। गाड़ी दोबारा स्टार्ट करते हैं जाके बाहर गाड़ी के अंदर। गाड़ी स्टार्ट की, अब ऐसे ही ये कोयल निकालते हैं, ये भी काम कर रही है। ठीक है, फिर गाड़ी जाके स्टार्ट करते हैं।
अब इसकी ये वाला पीस निकालते हैं। इसकी एक तो ये कोयल नंबर 4 और ये नंबर 1, इसकी ये 2 कोयल काम नहीं कर रही है। तो हमें क्या करना है, इसमें करंट चेक करना है, करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर इसमें करंट भी आ रहा है तो इस पोजीशन में इसका कंप्यूटर ख़राब है। इसकी वायर चेक कर लो, वायर में की कम्युनिकेशन अगर सही है, कनेक्टिविटी सही है, तो इसका कंप्यूटर ख़राब है। ठीक है, अब मैं इसका करंट चेक करता हूँ तो फिर आप लोगों को बताता हूँ। आप लोग देख सकते हो कितना इसमें मिस फायर कर रहा है, मिसिंग है कितनी ज़्यादा। इसकी नंबर 4 और नंबर 1 कोई काम नहीं कर रही है। मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ, कोई वीडियो स्किप नहीं कर रहा हूँ। अब इसमें करंट चेक करता हूँ, लगा टेस्टर, और देखता हूँ करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। गाड़ी की चाबी ऑन करते हैं और ये मेरा टेस्टर है। आज चेक करते हैं इसमें करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। लगाते हैं टेस्टर को, ये लगाया माइनस पे। आप मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हो, किसी के पास टेस्टर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। मेरे पास टेस्टर है तो मैं सारा काम टेस्टर से करता हूँ। मैं आपको बता दूँ इसमें करंट कौन कौन सा आता है। एक में आएगा प्लस और एक में आएगा 0। गाड़ी स्टार्ट होने के बाद जब उसमें से आता है सिग्नल, ठीक है, सारी कोयल में यही आएगा। एक में प्लस आएगा और 0 आएगा, एक में 0 बताएगा। ये जितने भी इसके 4 फीस है, 4 कोयल है। अगर इसमें से किसी भी कोयल में प्लस माइनस आ गया तो यानी इसके अंदर कंप्यूटर प्रॉब्लम है। ठीक है, अब मैं चेक करता हूँ, तुम्हारे सामने चेक करता हूँ लाइव। ये देख सकते हो, ये प्लस की, ये जो ये आवाज़ है प्लस की है, माइनस की आवाज़ ये होती है। ठीक है, ये आवाज़ माइनस की होती है, ये होती है प्लस की। अब मैं इसमें लगा रहा हूँ इस पिन में, इसमें आ रहा है प्लस, दूसरे में लगाई, दूसरे में आ रहा है 0। ठीक है, अब ये चेक करते हैं। एक पिन में लगाया प्लस आ रहा है, दूसरे पिन में लगाया 0 बता रहा है। ठीक है, अब इसको ऐसे इसमें चेक करते हैं। लग जाए यार, फिर प्रॉब्लम होती है। दोस्त अकेला आदमी हूँ, कोई है नहीं साथ में काम करने वाला, छुट्टी गया हुआ हमारा एक दोस्त। प्लस दूसरी पिन में लगाया 0, ये ठीक है सारी। अब आगे इसकी बारी, इसमें देखते हैं क्या है। अच्छे से चेक कराता हूँ आपको, कोई फिर आप कंफ्यूज ना हो बाद में कि भाई गलत बताया था, ये करा था। प्लस देखो इसमें माइनस आ रहा है, एक पिन में लगाया तो माइनस आ रहा है, दूसरे में लगाया तो प्लस आ रहा है। तो इसका जो ये प्रॉब्लम है, कंप्यूटर के अंदर प्रॉब्लम है। ये मुझे पता है, इसके अंदर ज़्यादातर कंप्यूटर के अंदर प्रॉब्लम आती है। कंप्यूटर लगा हुआ है, आप लोग देख सकते हो, इसका कंप्यूटर लगा हुआ है। तो इस गाड़ी का कंप्यूटर में प्रॉब्लम है, इसका कंप्यूटर ख़राब है। कस्टमर से हमने बात की है, वो बोल रहा है कि भाई इसको रिपेयरिंग कर दो, कैसे भी करके मेरी गाड़ी ठीक कर दो, मुझे गाड़ी बेचनी है। ये कंप्यूटर लगा हुआ है, इसका मैं कंप्यूटर खोल रहा हूँ। ठीक है, और इसको देखता हूँ, इंशाल्लाह वो करता हूँ रिपेयरिंग। ये मैंने कंप्यूटर इसका रिपेयरिंग किया है। ये कंप्यूटर है उस गाड़ी का, आप देख सकते हो। और मैं आपको ये दिखा दूँ अच्छे से। ये कोयल नंबर 1 का है, ये 2 और ये 3, ये 4। इसकी ये ख़राब हो गई थी। आप अगर लोग देख पा रहे हो तो सोल्डिंग की है मैंने, देखो अच्छे से। इस वाले पे इसमें मैंने सोल्डिंग की है, इसकी ख़राब थी, मैंने चेंज कर दी है इसको। ये कंप्यूटर है इसका, इसको थोड़ा सिलिकॉन लगा के ना इस पर इसको बंद कर दूंगा मैं इंशाल्लाह।
तो फिर फिट करता हूँ, फिर देखता हूँ गाड़ी को एक बार, ठीक है। तो आप लोग फिर देख ले, ये इसका फीस है बड़े वाला, इस साइड में है ये 1 2 3 4, इसकी पहले नंबर ख़राब थी ये वाली, मैंने इसकी चेंज कर दी है। कंप्यूटर मैंने लगा दिया है, ये कंप्यूटर लगा दिया मैंने। अब इसको देखते हैं। ये कोयल नंबर 1 का सॉकेट है। इसमें पहले एक में माइनस आ रहा था और एक में प्लस, जो क्योंकि गलत था। मैंने इसकी चाबी ऑन नहीं की, चाबी ऑन करता हूँ ज़रा एक बार में। चाबी मैंने गाड़ी की ऑन कर दी है, प्लस 0 प्लस आ रहा है, देखो इसमें आप लोग देख सकते हो। और इसकी जो दूसरी पिन है ये यहाँ ये रही, इसमें 0 आ रहा है, ठीक है। एक बार वो ले उठा कर टेस्टर, आपको टेस्टर से कन्फर्म करवा दूँ, जो टेस्टर होता है लाइट वाला, एक बार वो लेकर आता हूँ उठा के, उससे भी आपको एक बार कन्फर्म करा देता हूँ मैं। ये टेस्टर है मेरा, आप देख सकते हो। ये नंबर 1 का सॉकेट है, लाइट जल गई देखो, ठीक है। और ये नंबर दूसरा है, ये 0 है, इसे प्लस आ रहा है, इसे पहले माइनस आ रहा था, ठीक है ना, जो कि नहीं आना चाहिए। कंप्यूटर रिपेयरिंग कर दिया है, मैं दूसरा चेक करा दूँ ऐसे ही। थोड़ी प्रॉब्लम रहती है इसमें, बस क्या होता है। ये देखो अब लाइट जल गई है इसके अंदर, और इसमें 0 है, ठीक है। कंप्यूटर मैंने आपके सामने रिपेयरिंग किया है, आपको बताया कि कौन सी वो ख़राब थी उसकी रजिस्टर। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो लंबी हो जाएगी बहुत, वरना मैं इसमें कंप्यूटर लगा आपको दिखाता, ठीक है। हमें दुआ में याद रखें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। खुदा हाफिज़, इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी।